गाइस समझ में नहीं आता कि कौन सी कंपनी की फ्रिज लें। टीवी भी खराब हो चुकी थी, इसलिए हम इसको पैक करके ले चलते हैं दुकान पे। यही है हमारे मिर्जापुर वाले भैया जिनको फ्रिज चाहिए। तो हम मार्केट में आ चुके हैं और डॉक्टर साहब को दे दिया अपनी टीवी जांच कराने के लिए। तो इन्होंने कहा इसकी मदरबोर्ड में प्रॉब्लम आ गई है, कल तक आपको मिल जाएगा। तो हम भी टीवी छोड़ के चल देते हैं भैया के लिए फ्रिज देखने। गाइस इस दुकान में तो समझ में नहीं आ रहा था कौन सा फ्रिज ले, इसलिए हम इसको स्किप करके अपनी पेट पूजा करते हैं, क्योंकि गाइस खाली पेट दिमाग की बत्ती नहीं जलती। तो गाइस हमारा नीलेश मित्र भी आ जाता, तो इसके साथ हम चल देते हैं विजय सेल्स पे। यहाँ पे तो हर एक ब्रांड के फ्रिज रखे हुए हैं और ये भैया हमें दिखाते हैं कि कौन सा फ्रिज बेस्ट है। गाइस ये दोनों भी यही 100 है। तो गाइस हमें ये सैमसंग का फ्रिज पसंद आ जाता है, जिसमें प्लास्टिक का नहीं फाइबर का यूज किया गया है और ये देखो 5 स्टार भी है। तो फटाफट हम इसकी बिलिंग करा लेते हैं, जो कि हमें पड़ता है 16,500 का दिवाली डिस्काउंट के साथ। गाइस रिसिप्ट पाने के बाद हमारे संदीप भैया भी खुश हो जाते हैं। तो मैं भी अपनी खुशी के लिए फोन चेक करने लगता हूँ कि कौन सा बेस्ट है। 17 Pro Max तो कैड़ा ही था, लेकिन इससे कैड़ा तो सैमसंग S25 अल्ट्रा ही है, क्योंकि इसकी क्वालिटी और कैमरा नेक्स्ट लेवल है। कुछ घंटों के बाद हमारा फ्रिज भी डिलीवर हो जाता है। इसी खुशी में ये देखो कैसे नाचते हैं।